अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आपको बताऊंगा कि आप ऑडियो की एडिटिंग किस तरह से कर सकते हैं, वो भी प्रोफेशनली। गाइस, ये सब का मसला होता है कि पीछे नॉइस बहुत आ रही है, तो गाइस मैं आपको बताऊंगा किस तरह आप नॉइस को ख़त्म कर सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहले मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस रेड का आइकॉन पर जस्ट क्लिक कीजिए और आप अगर चाहते हैं कि मेरी वीडियो आप हर हफ्ते एक्सेस हो आपको, आप देखना चाहते हैं, तो गाइस नोटिफिकेशन को अलर्ट ओपन कर ले, रिंग बेल को। तो गाइस, आप मेरी पिछली जो वीडियोज़ हैं अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो पिछली देखिएगा। तो गाइस चलिए तो स्टार्ट करते हैं। गाइस, सबसे पहले आपको ऑडेसिटी का लिंक, डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सिंपली वहां पे जाके इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप इजीली इसको डाउनलोड करेंगे और इसको ओपन करेंगे तो गाइस आप देख सकते हैं ये इसका इंटरफेस है ऑडेसिटी का। तो गाइस ये सिंपली बहुत ही आसान है, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत आसानी से ये वर्क करता है। तो सिंपली आपने पहले जाके इसका माइक चूज़ करना है, चाहे आप इसका लैपटॉप का माइक यूज़ कर रहे हैं, इंटरनल एक्सटर्नल या आप कोई भी। तो गाइस आप सिंपली, अगर मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप माइक यूज़ करें, बहुत इतना महंगा भी नहीं है, सस्ता माइक मिल जाता है, आप कोई भी सस्ते वाला माइक यूज़ करें। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे साउंड पे जाके साउंड पे क्लिक करें और यहाँ पे आप देख रहे हैं रिकॉर्डिंग का, और ये देखें ये जो लैपटॉप की रिकॉर्डिंग कर रहा है ना, तो इसको आपने बंद कर देना है क्योंकि ये शोर का ये भी एक बायस बनता है। सिंपली एक आपने माइक रहने देना है कि जिससे आपने रिकॉर्डिंग करनी है। इसको मैं ओके कर देता हूँ। चलिए तो गाइस वापस चलते हैं। ये अपना ओपन हो चुका है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली आप इसकी रिकॉर्डिंग करेंगे, सिंपली आइकॉन पे यहाँ पे प्रेस करेंगे और ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया है। हेलो फ्रेंड्स, आप देखें हैं SSPs। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। हेलो फ्रेंड्स, आप देखें हैं SSPs। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। गाइस, तो आपने इसके पीछे शोर देखा है, कितना शोर आ रहा है। तो गाइस इसका ये आप देख रहे हैं ये सारा ये शोर है एक्स्ट्रा जो रिकॉर्डिंग नहीं हुई। इसको किस तरह रिमूव करेंगे? गाइस सिंपली आप पहले जो स्टार्ट में आपने सेलेक्ट कर लेना है और नॉइस रिडक्शन पे क्लिक करना है सिंपली, और गेट प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद इसको पूरी रिकॉर्डिंग को अपने सेलेक्ट करना है जो हमने अभी रिकॉर्ड किया है। कंट्रोल 1 कर लें या वैसे कर लें, सिंपली जाना है और आप प्रीव्यू भी कर सकते हैं। और सिंपली मैं ओके करता हूँ। तो आप ये गाइस देख सकते हैं इसका नॉइस रिडक्शन कितना बहुत ज़्यादा वीक हो गया है, आप सुन सकते हैं। गाइस तो आपने देखा है इसका कितना बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। और यहाँ पे आप इसकी पिच चेंज कर सकते हैं जो कि नॉर्मल 4 पर आती है, और आप इसकी स्पीड अगर कम करना चाहें तो आप स्पीड कम कर सकते हैं। और इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप आसानी से वो चेंजिंग कर सकते हैं। जो मेन मसला था गाइस सबके लिए होता है कि वो पीछे आपकी नॉइस बहुत ज़्यादा है। तो गाइस ये बेस्ट वीडियो है उन लोगों के जो ये इस मसले में हैं। तो गाइस I hope you enjoy my video. Thanks for watching. Allah Hafiz.